ये सैमसंग का मोबाइल आया हमारे पास में J7 है ना, इसमें चार्जिंग प्रॉब्लम है। देखो ये चार्जिंग जैक खराब है इसका। बहुत से लोग क्या होता है जिनके पास में मशीन नहीं होती है, वो जैक चेंज नहीं कर पाते हैं। हम तुमको आयरन से ही इसका जैक चेंज करना सिखाएंगे। आयरन से, हमारे पास मशीन हो ना हो कोई ज़रूरत नहीं, केवल आयरन से ही जैक निकालना है सेफली और इसे लगाना है बहुत अच्छे तरीके से। आओ देखो दिखाते हैं। बंद करो। इस पर इस तरीके से इसमें पेस्ट अप्लाई कर लेते हैं। उसके बाद में ये आयरन लिया हमने, ठीक है। ये आयरन है, इसका टेम्परेचर लगभग 400 के आसपास कर लेते हैं। देखो ये कर लिया हमने 400 टेम्परेचर, ठीक है। अब वो इधर शोल्डर लेते हैं। ये शोल्डर है, सादा शोल्डर जो होता है उसे लेकर इसमें मेल्ट करते हैं, ठीक है। पास में लेकर पास ऐसे पास लेकर जैक के पास में। तुम्हारा मजा आएगा तुम्हारा। देखो भाई तरीके से, ठीक है। अब ऐसा हमें क्लीन करना है। क्लीन करने के लिए हमें डिशोल्डर वायर और ये पेस्ट की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। ये पेस्ट लगाते हैं इस पर। चाचू है लड़ू कह रहे हैं चाचू बस बात करें।